ପିଲାମାନେ ଆମର ପଞ୍ଚମ ଅନଲାଇନ୍ ଏକ ପରୀକ୍ଷା ଗଲା, ସମସ୍ତେ ପରୀକ୍ଷା ଭଲ ବି କରିଥିବ ମଧ୍ୟ। ଆଉ ଯଦି କିଛି ଯଦି ପ୍ରଶ୍ନ ବୁଝିବାର ଅଛି ୟା ପୂର୍ବରୁ ଧର ବୁଝିବାର ଅଛି ପ୍ରଶ୍ନ ବୁଝିପାରିନ ମୋତେ ପଚାରିପାରିବ ଫୋନ କରିକି। ଆଚ୍ଛା, ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଚତୁର୍ଥ ଏକ ପରୀକ୍ଷା ଯେଉଁ ପାଠ୍ୟକ୍ରମ ପଠା ହେଇଥିଲା ଏଠି ପାଠ୍ୟକ୍ରମରେ ଚତୁର୍ଥ ଏକକ ପରୀକ୍ଷା ପରେ ଅଛି ଗୋଟେ ବିଷୟ ଯେଉଁଟା କି ବ୍ୟବହାରିକ ଅନ୍ତର, ବ୍ୟବହାରିକ ଅନ୍ତର ବିଷୟର ଏଇ ଅଷ୍ଟମ ଅଧ୍ୟାୟ ତାର ଏଇଟି ଯେଉଁଟା ସମୟ ଦ୍ରତା ଆଙ୍କ ଅଛି ହେଲା। ସମୟ ଦ୍ରତା ଆଙ୍କ କରିବା, ସମୟ ଦ୍ରତା କ'ଣ ଦେଖିବା ଆଗର, ଯଦି ଆମେ ଗୋଟେ ଚାଲି କରି କିମ୍ବା ସାଇକେଲ ଯୋଗେ ଯାଉଛନ୍ତି କିମ୍ବା ସ୍କୁଟର ଯୋଗେ କିମ୍ବା ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଯାନବାହନ ଗୋଟେ ସ୍ଥାନ ଅନ୍ୟ ସ୍ଥାନକୁ ଯାଉଛନ୍ତି, ଗତି କଲାବେଳେ କ'ଣ ହେଇଥାଏ ନା ଆମେ କୌଣସି ଦୂରତା ଏକ କୌଣସି ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଦୂରତାକୁ ଅତିକ୍ରମ କଲାବେଳେ କେତେବେଳେ ଦୂରତା ମାନେ କିଛି କମ୍ ସମୟ ଲାଗିଥିଲେ ରହିବା, କମ୍ ସମୟ ଲାଗିଥିଲେ ରହିବା, ବେଶୀ ସମୟ ଲାଗିଥାଏ, ଏସବୁ ଟାଇମ୍ ରହିଥାଏ। ସାଧାରଣତଃ ଯଦି ଆମେ ଜୋର ବେଗରେ ଦୌଡ଼ନ୍ତି ବା ଜୋର ବେଗରେ ଦୌଡ଼ନ୍ତି ତାହେଲେ କୌଣସି ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଦୂରତାକୁ ଆମେ କମ୍ ସମୟରେ ଅତିକ୍ରମ କରିଥାନ୍ତି, ଅର୍ଥାତ୍ କୌଣସି ଯଦି ଆମେ ଧୀରେ ଧୀରେ ଚାଲି ଚାଲି ଯିବା ତାହେଲେ ସେଥିରେ ଆମକୁ ସେଥିରେ ସମୟ ଅଧିକ ଲାଗିଥାଏ। ତାହେଲେ ଏଇଟା ନିର୍ଭର କରୁଛି ଆମେ ଯଦି ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ବେଗରେ ଗଲେ ପୁଣି ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ବେଗ କଥା କ'ଣ, ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଏକକ ସମୟରେ ଅର୍ଥାତ୍ ଏକ ଘଣ୍ଟା ହେଉ କିମ୍ବା ଏକ ମିନିଟ୍ ହେଉ କିମ୍ବା ଏକ ସେକେଣ୍ଡ ହେଉ, ଏହି ସମୟରେ ଗତି ଗତି କଲାବେଳେ ଯେତେ ଦୂରତା ଅତିକ୍ରମ କରିଥାନ୍ତି, ମୁଁ ଯଦି ଧର ମାନେ ପାଞ୍ଚ ମିନିଟ୍ ଧର ଗୋଟେ ଏକ ଘଣ୍ଟା, ଏକ ଘଣ୍ଟାରେ ଦୌଡ଼ିଲେ ଦୌଡ଼ିଟା ଗଲେ ବାର କିଲୋମିଟର ଦୌଡ଼ିଲେ, ବା ସାଇକେଲ ଆମେ ସାଇକେଲ ଯିବା ଧର ଆମେ ଏକ ଘଣ୍ଟାରେ ବାର କିଲୋମିଟର ଅତିକ୍ରମ କଲେ, ତାହେଲେ ପାଞ୍ଚ ଘଣ୍ଟା ପାଞ୍ଚ ଘଣ୍ଟା ପାଞ୍ଚ ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ଯିବା ଷାଠିଏ କିଲୋମିଟର, ତାହେଲେ ଏଠି ଆମେ କ'ଣ ଯଦି ଘଣ୍ଟାକୁ ବାର କିଲୋମିଟର ହିସାବରେ ଯାଇଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଘଣ୍ଟାଟା ତାହେଲେ ହେଉଛି କ'ଣ ବେଗ, ବେଗ ହେଉଛି କେତେ ଦୂରତା ହେଉଛି କେତେ ଦୂରତା ହେଉଛି କ'ଣ ବେଗ ଗୁଣନ ସମୟ। ଘଣ୍ଟାକୁ ଆମେ ପାଞ୍ଚ ବାର କିଲୋମିଟର ବେଗରେ ଗଲେ ପାଞ୍ଚ ଘଣ୍ଟା କେତେ ଦୂରତା ଯିବା ନା ପାଞ୍ଚ ଷାଠିଏ କିଲୋମିଟର ବେଗ ଷାଠିଏ କିଲୋମିଟର ଯିବା। ଯଦି ସେହି ଷାଠିଏ କିଲୋମିଟର ଦୂରତାକୁ ଆମେ କୋଡ଼ିଏ କିଲୋମିଟର ବେଗରେ ଦୌଡ଼ନ୍ତି କେତେ ଘଣ୍ଟା ଲାଗିବ କହିପାରିବ ନିଶ୍ଚିତ? ସେଇ ଦୂରତାକୁ ବା ସେଇ ଷାଠିଏ କିଲୋମିଟର ଦୂରତାକୁ ଆମେ ଯଦି ଯିବା ପନ୍ଦର କିଲୋମିଟର ବେଗରେ ବା କୋଡ଼ିଏ କିଲୋମିଟର ବେଗରେ କେତେ ସମୟ ଲାଗିବ ହରଣ କରିବା ତିନି ଘଣ୍ଟା ଲାଗିବ। ତାହେଲେ ତାର ସମୟ ସୂତ୍ର କ'ଣ ହେଇଯାଉଛି, ସମୟ ସୂତ୍ର ହେଉଛି କ'ଣ ନା ଦୂରତା ହରଣ ବେଗ, ଦୂରତା ହରଣ ବେଗ। ଆଚ୍ଛା, ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖିବା, ଯଦି ସେହି ଦୂରତାକୁ ସେହି ଷାଠିଏ କିଲୋମିଟର ଦୂରତାକୁ ମୁଁ ଯଦି ଚାରି ଘଣ୍ଟାରେ ଅତିକ୍ରମ କରେ, ସେଇ ଦୂରତାକୁ ଚାରି ଘଣ୍ଟାରେ ଅତିକ୍ରମ କରେ, ସେଇ ଦୂରତା ଷାଠିଏ କିଲୋମିଟର ହେଇଥିଲା ସେ ଷାଠିଏ କିଲୋମିଟର ଯଦି ଚାରି ଘଣ୍ଟାରେ ଦୂରତା ଅତିକ୍ରମ କରେ ତାହେଲେ ମୋତେ କେତେ ସମୟ ଲାଗିବ, ଚାରି ଘଣ୍ଟାର ଦୂରତା ସମୟ ଦେଇଛି ଚାରି ଘଣ୍ଟା ଲାଗୁଛି ତାହେଲେ କ'ଣ ବାହାରିବ କେତେ ତାର ଘଣ୍ଟା ମୁଁ କେତେ ଯିବି କେତେ ବେଗରେ ସାଇକେଲ ଚଲା ହେଲି ତାର ଘଣ୍ଟା କେତେ ଗଲି, ଯେଉଁ ଘଣ୍ଟା ପାଇଁ ବାହାର କରିବା ସେଇଟା ହେଉଛି ଘଣ୍ଟା ପ୍ରତି ବେଗ। ତାହେଲେ ଯଦି ମୁଁ ଷାଠିଏ କିଲୋମିଟର ଯାଉଛି ଦୂରତା ହେଲା ଷାଠିଏ, ସମୟ ହେଲା ଚାରି ଘଣ୍ଟା, ତାହେଲେ ଘଣ୍ଟାକୁ କେତେ ହେବ ଷାଠିଏ ଚାରି କରିବା ପନ୍ଦର କିଲୋମିଟର, ତାହେଲେ ବେଗ ସୂତ୍ର ହେଲା କ'ଣ ଦୂରତା ବାଇ ସମୟ, ଦୂରତା ହରଣ ସମୟ। ଏ ଯେଉଁ ଖାତାରେ କାଢ଼ିକି ଲେଖୁଥିବ ବୁଝିଲା ତ, ଦୂରତା ବାଇ ସମୟ ବା ମୁଁ ଦୂରତା ବାଇ ଲେଖି ବିୟୋଗ କରିବି ହରଣ ଲେଖିଛି ତମେ ଦୂରତା ବାଇ ସମୟ ଲେଖିପାରିବ, ତାକୁ ମଧ୍ୟ ଦୂରତା ବାଇ ସମୟ ତମେ ଲେଖିପାରିବ ହେଲା। ଆଚ୍ଛା, କିନ୍ତୁ ଏଇ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ହରଣ କରଣ କରିବା, ହରଣ କରିବା ତାର ଫଳ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା, ତାହେଲେ ଆମେ ଏକକକୁ ଧ୍ୟାନ ଦେବା କିଛି ତାର କେଉଁ ଏକ କ'ଣ ଅଛି, ବେଗର ସାଧାରଣତଃ ଏକକ ହେଉଛି କ'ଣ, ବେଗର ଏକକ ଲେଖ ବେଗର ଏକକ ଘଣ୍ଟା ପ୍ରତି କିଲୋମିଟର, ଘଣ୍ଟା ପ୍ରତି
सेकंड प्रति मीटर मिनट प्रति बोल मीटर तो निश्चित देखो तुम घर बैक थी से बैक जो अच्छी गोटे अच्छी तुम गोटे ओडोमीटर अच्छी ओडोमीटर स्पीडोमीटर जो तुम देखु जान कौन जे तुम गाड़ी के गाड़ी के गाड़ी चल लाइन से ओडोमीटर है आज जो लिखाई गोटे कंटा उठू गोटे कंटा उठू गाड़ी जो चलाउ कंटा उठा हूँ स्पीडोमीटर भाई बेग आप जंत्र तुम गाड़ी के बेगर गाड़ी चलुची से शो कर गाड़ी से कंटा से अनुसार उठू तुम गाड़ी अशी किलोमीटर जाऊँच कि कैसे जाऊँगा जो तुम देख तुम मीटर में लिखा जो लिखा जो के एम एच कौन लिखा जो के एम एच क्या लिखा है के एम एच लिखा जो तार अर्थ कौन किलोमीटर पर आवर इंग्लीश कहते किलोमीटर पर आवर अर्थात घंटा प्रति बेग है किलोमीटर पर बेग घंटा प्रति किलोमीटर के गोटे घंटा प्रति किलोमीटर जाए अच्छा आम बर्तमान से भाई दूर दूरा को मीटर हो पाए मिनिट हो पाए मीटर हो पाए किलोमीटर हो पाए आउ तुम जो समय मीटर भी घंटा हो पाए सेकेंड हो पाए मिनिट हो पाए तेणु अच्छा बर्तमान आम बर्तमान पृष्ठा काढ़ा 162 पृष्ठा काढ़ा बहर 162 पृष्ठा जो अच्छी काढ़ा से गोटे प्रश्न दे पढ़ू शुणा उदाहरण 19 जाफर 30 किलोमीटर दूरता को स्कूटर जोगे 40 मिनट अतिक्रम कला तेरे से केते वेगरे स्कूटर चलाउला 30 किलोमीटर दूरता अतिक्रम कला 40 मिनट रे तबे से केते वेगरे स्कूटर चलाउला तण आमे प्रथमे कोन देछि आमे जो समाधान करिबा आमे जे समाधान करिबा कोन कोन देछि आमे लिखिबा कोन कोन देछि एठी किलोमीटर देछि आ कोन देछि मिनिट देछि तण एटा आमे साधारण बेग को आमे घंटा प्रति किलोमीटर बोलथि तण मिनिट प्रति मीटर बोलथि एठी किलोमीटर देछि तण एटा मीटर करिबा नहले मिनिट टा को घंटा करिबा एकक समान समान करले ए ठीक आसीबो बर्तमान जदि बेग देला केते आ समय देछि उदाहरण 19 उदाहरण 19 पृष्ठा 162 गणितर 162 पृष्ठा देख कौन कौन दे समय देते दूरता दे 30 किमी समय 40 मिनिट 40 मिनिट दे बेगर एक कौन घंटा प्रति किलोमीटर तेनाली किलोमीटर देखिए एकक तेणु आम बर्तमान कौन करवा मिनिट को घंटा प्रकाश करवा मिनिट घंटा प्रकाश के घंटा मिनिट घंटा प्रकाश करते 60 हरण एक घंटा जो 60 मिनिट 60 हरण कर 40 60 2 घंटा है तापर वर्तमान आम से पचार कौन के बेग घंटा गाड़ी चलूला बेग सूत्र पूर्व लिखी थे कौन दूरता भाई समय दूरता है तीस समय के समय तीस गुणन तीन युक्त दुई तो 45 किलोमीटर प्रथम बाहर मिनिट प्रति बाहर
मिनिट पर जबको हल्ला परे ताकू तुम मध्यम वर्ग को बोल रहे हो घंटा जगह को प्रकाश करियो एठे अपन बात करते हैं घंटा जगह वाला तो 95 पर भाग कोण किलोमीटर जगह तुम बोल रहे हो दूरता 30000 मीटर समय 40 मिनट की मिनिट पर जगह करते 30 दूरता भाई समय 30000 भाई 40 तर जगह 7500 मीटर होगो हैं प्रति मिनट लागते कि तले बटन घंटा पे जाओ तर 60 मिनट जाए एई भई गला अच्छा आउ रे हम सोजे बेले बेले हम समय से दूरता माने कोण दूरता मिले से कोनती डिस्टेंस ता डी ता शॉर्ट हम डी लिख करती आउ जो टाइम समय अछि समय को मध्ये हम टी टाइम ता टी मत शॉर्ट रे टी लिख करती आउ जो अछि बेगो बेगो माने अछि स्पीड एटा एस तार फर्स्ट लेटर एस पर एस डबल में सिंपल इंग्लिश लेटर एस मत लिख परबा जदि हम कोई लिखबा सूत्र एक मत लिख परबा एस बाय टी d by t वेगो होची s हला वेगो ला x s तन दूरता लागते d by s d by t तन दूरता हला तन इबडी त उदाहरण 20 उदाहरण 20 त तक देख दै छी घंटा त वेगो दै छी आ कोन दै छी दूरता दै छी त बाहर करबो कोडा समय बाहर कर सके समय सूत्र पकेबो नाम तापर ए उदाहरण 21 मते देख दै छी घंटा वेग दै छी आ समय दै छी हला त राइट बटन दीटा पार्ट अछि प्रथम उदाहरण 21 ता देखिला उदाहरण 21 अछि उदाहरण 21 देखिबा सोले टेस्ट पुस्ता एटी दुईटी पार्ट अछि प्रथम पार्ट कोन कहला जे मामुनी घटापति 12 मिनट वेग रे जाई से जेवपुर ताकु 45 मिनट अतिक्रम कला गुगुनी घंटापति 10 मिनट वेग रे चलाइले सेई दुत केते समय अतिक्रम करिवो एठारे दुई जनर गति संपुक्त अछि गोटा लाके मामुनी आउडे गुगुनी से प्रथमे मामुनी कोन कला ना घंटा को 12 मिनट वेग रे कला केते मिनट अतिक्रम अछि ना 45 मिनट अतिक्रम अछि एते देला घंटा माने घंटा जोग देला एटी समय दैछि ओधरे 45 मिनट कोन 45 मिनट कोन समय तारे की बारटा कोन ना घंटा बेग बेग दे छी समय दे छी दूरता हरबो ना नहीं दूरता सूत्र कोन बेग कोन समय कि दे समय रे दे छी कोन मिनिट दे छी ते मिनिट को तक घंटा करबो 45 मिनट केते घंटा ना 45 को 60 खाली 3 तो 4 घंटा हला तापर दूरता सूत्र के बटी को d = t / s d = t / s पर दूरता समय मन बेग त सेव अच्छा रे केते किलोमीटर दूरता ला 9 किलोमीटर बेग ला तापर गुपुनी कहू छी कोन घटा में 10 मिनट बेग चलाइले सेही दूरता को केते समय अतिक्रम करबो दूरता से पिछि जीवो किंतु घटा से 10 किलोमीटर बेग जीवो ये जाउ 12 किलोमीटर ये जीवो 10 किलोमीटर त बेग दे छी त दूरता भला 9 किलोमीटर दूरता बेग दे छी त समय बाहर करबो कोन करबो दूरता भाई बेग वरतले बाहर करबो त समय केते हला दूरता भाई दूरता भाई बेग त दूरता ला 9 समय ला 10 माने जो दूरता लगेते 9 किलोमीटर बेग ला 10 तो 9 तो 10 करेला 9 तो 10 घंटा तो मिनिट करबो किमिति 60 मिनट ले घंटा मिनिट लागले 60 मिनट बुझले जा भाई से कहू छी तर दूरता हला तनो सबले एक कथा मन राखिबो बेग आ समय बेग आ समय दिदी चलन कथा हम पुरु पढा पठा जा छट पठा पढाइला चलन होची कोन दु प्रकार अछि गुटे चलन चलन प्रथम चलन ते सरल चलन एकल कोनसी गुटे गुटे जिंस परना बढिला तन दाम परना बढिला त गुटे लोक एथि जिंस परना बढिला लोक संख्या बढिले कार्य बढिला त एई बुनि त होय सतल होय त सरल चलन किंतु त उभय गुटे पर कम गुटे पर कम गुटे बढे बढिबो अर्थात दादा प्रति माने लोक संख्या बढिला दिन से कमिला समय बढिला वेग बढिला समय बढिला वेग कमिला बे समय कमिबो वेग बढिबो कोन एई बळी सतन वेग आ समय मते चलनला प्रतिलोम चलन कोन एई बळी जे प्रश्न अछि तमरो जो देखियो 174 पृष्ठा अछि 174 पृष्ठा तो अछि प्रश्नटा दे उत्तर कलम चिन्ह सेटा मते खाली मुडी बुझे दउछि तम करि मते पठेबो जे दुई जन सांग अछि जे ए ओ बी ए घंटा बजे 54 मिनट वेग जाउछि आ बी सही समय मथरे 14 बेगरे सूर्य चलाए निर्धारित समय 36 किलोमीटर दूरता अतिक्रम कला कारण कोन दे छी बेग दे छी
दूरता दे समय बाहर बेग दे दूरता दे प्रथम केगर जाऊला ना चौवन मिनट बेगर केत किलोमीटर गला ना छत्तीस किलोमीटर मैंने समय के समय सूत्र कौन बेग गुण बेग दूरता भाई बेग छत्तीस चौवन जी छत्तीस चौवन कले काटे दु युक्त तीन घंटा तबे गले केते सा समय ला दु युक्त तीन घंटा से बोल ता पर बी को सेही समय मध्ये रे बी केते बोला बी रो समय से दु युक्त तीन घंटा आ वेग के तर दूरता केते से 36 किलोमीटर सेही समय मध्ये रे 30 किलोमीटर दूरता अतिक्रम के सोना लियो त दूरता ला 30 वेग ला बी रो दूरता ला 30 समय ला दु युक्त तीन घंटा तबे तार बेग केते ता बेग से बाहर करबो 30 गुणन ना जो दूरता बाय समय कोन ना हां दूरता बाय समय ता 30 बाय 2 3 30 गुणन 3 तो 2 तने ला केते 45 मिनिट रे से काम करबो से ना नो 50 किलो बेग बजाची त 30 प्रथमे ए रो समय छत्तीस चौवन दुक्त तीन घंटा आग से दूरता पे दूरता पे तीस समय का समय के दुक्त तीन घंटा तीस गुणन तीन युक्त दुई के पैंचाश बेगो घटा जो कहते हैं बी घटा जो कहते हैं ना 45 किलोमीटर तापरे कौन जो अच्छा अभ्यास कर जो अच्छी अभ्यास कर जो किसी ट्रेन आम को अच्छी ट्रेन आम को मतलब देखो ट्रेन आम को थम क्यों उठी गए सामने जाना जो अच्छी जब तो वाले ट्रेन हो उन्हें पोलो को अतिक्रम करे है ना जब उन्हें ट्रेन हो उन्हें पोलो को अतिक्रम करे ऐसा कौन बोलते हैं बोलता है ट्रेन का नीचे दर्द होते रहने बोलता है तास पक्ष सही तो मध्य तारा प्लग पुलर दर्द हो वह प्लाटफॉर्म दर्द हो मतलब अतिक्रम करता है तो ट्रेन उठे घंट को उठे लोक को उठे गच्छ को अतिक्रम करी हो सत्ता वाले ट्रेन का तारा नीचे दर्द हो अतिक्रम करता है ये तो हम साझ करें बोगी जो छह सात नंबर प्रश्न है अच्छी से तो उसे साझ करी हो है ना सात नंबर प्रश्न बुझ गया कौन कहनी जितने गोटे जितने ट्रेन टे बत्ती खंड अतिक्रम करे तार निजर दर्ज को अतिक्रम करता है जितने गोटे ट्रेन गोटे पोल को अतिक्रम करे तार निजर दर्ज सहित पोल दर्ज को अतिक्रम करता है ठीक से भाई जो अभ्यास अच्छी तुम 8.8 कर बुझीपर मो मत जोजोग कर मो फोन फोन नंबर जान जो नंबर पठाऊँच पाठ पठाऊँच से नंबर पर फोन कर पचार बुझीप रही।